हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं अमृता नाम की सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। मेरी चाहत है हर पल तेरे साथ जीने की, मेरी चाहत है हर पल तेरे साथ जीने की, मेरी चाहत है हर पल अपनी होठों पे तेरा नाम लेने की। हर घड़ी हर पल तेरा ही नाम लेते हैं, हर घड़ी हर पल तेरा ही नाम लेते हैं। खुदा की कसम मेरी जान, हम तुमसे बहुत प्यार करते हैं। खुदा की कसम मेरी जान, हम तुमसे बहुत प्यार करते हैं।